पीछे जो ये एसी देख रहे हैं, आज से 2 दिन पहले इसको ठीक करके गए हमसे पहले कोई बंदा आकर के इसको चेक करके गया, बोला कि कंप्रेसर इसका खराब है, 8,000 रुपया खर्चा बताया। तो कस्टमर सोचा जो इसको हम ठीक कराएं 8,000 रुपया लगा करके, 10 साल पुराना हो गया, उससे बढ़िया हटाइए दे, नया ले लेंगे। तो इसको हटाने से पहले वो सोचे कि किसी और से एक बार दिखा लेते हैं। संजोग से हम पहुँच गए, हम देखे तो कंप्रेसर ठीक है, इसका वायरिंग गलत है, वायरिंग उल्टा पुल्टा किया हुआ था। वायरिंग ठीक किए, एकदम फर्स्ट क्लास चलने लगा। अभी 2 दिन बाद फिर ख़राब हो गया। खराबी में क्या आया ये देखिए, इसका जो है टर्मिनल का थिम्बल सब जो जल गया है, स्पार्क लग के, देख रहे हैं। उसके लिए हम ये जो है थिम्बल सब लाए हैं मार्केट से खरीद के, फिर से फ्रेश करके थिम्बल लगा देते हैं। अक्सर ये प्रॉब्लम जो आ जाता है बारिश के समय में, फ्रेश करके लगा देंगे, फिर से ठीक हो जाएगा ये।